मन अब शांत कहाँ रहता है। सोते हैं तो चलता है, जगते हैं तो चलाना पड़ता है। शोर है अंदर कुछ, पाना है जो मिलता नहीं है। सामने कुछ पड़ा है जो हाथों में ना कमबख्त आता नहीं है। सब साथ होकर भी अकेला सा लगता है। नींद कम और बेचैन सा पड़ा है। काम में सुकून और नींद में काम ही सोच रहे हैं। महीनों की मेहनत अब दिनों की खुशी देती है। मन अब सिर्फ भागने को कहता है। वो अब शांत कहाँ रहता है।